Okay, let's go to God's word. परमेश्वर के वचन में जाएंगे. Your beliefs will control your life. He's a good God. He's a powerful God. Breaking your negative pattern of thinking. Only think about good things, good feelings will come. In Christ, neither Greek nor Jew matters anything. All these things will be added into your life. Turn your Bible to Deuteronomy chapter 1. पवित्र शास्त्र को मोड़ेंगे व्यवस्था विवरण पहला अध्याय. Deuteronomy chapter 1 verse 11. व्यवस्था विवरण पहला अध्याय 11 नंबर का वचन. Deuteronomy chapter 1 verse 11. व्यवस्था विवरण इसका पहला अध्याय और 11 नंबर का वचन. May the Lord God of your father make you 1,000 times more numerous than you are and bless you as he has promised you. तुम्हारे पितरों का परमेश्वर तुमको 1,000 गुना और भी बढ़ाए और अपने वचन के अनुसार तुमको आशीष भी देता रहे. So, in the year 2006 and 2007, how many of you heard a message from this? और 2007 साल में कितने लोगों ने इस शास्त्र भाग से संदेश सुना? Gladys sister ने सुना. Anthony brother Gracie David brother ने सुना. Julie sister ने सुना. Matthew brother ने भी. You know what? आपको पता है क्या? This very important verse for us. ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वचन है. Let's read this verse. और एक बार पढ़ेंगे. May the Lord God of your fathers make you 1,000 times more numerous than you are and bless you as he has promised you. तुम्हारे पितरों का परमेश्वर तुमको 1,000 गुना और भी बढ़ाए और अपने वचन के अनुसार तुमको आशीष भी देता रहे. 1,000 times increase is coming to you today. हजारों गुना बढ़ोती तुम्हारी तरफ आ जा रही है. God wants to increase you from where you are right now to 1,000 times more. आप जहां पर भी हो वहां से लेके परमेश्वर तुम्हारी बढ़ोती 1,000 गुना करने वाला है. It's God's heart. Desire for you. और ये परमेश्वर का हृदय है, परमेश्वर की इच्छा है आपके लिए. You should not be like this for next 30 years in the same manner. इसी परिस्थिति में आपको अगले 30 साल नहीं रहना है. If you are going to live like this for next 30 years in the same manner, that will not bring glory and honor to God. और अगर इसी परिस्थिति में आकर आप अगले 30 साल रहोगे तो परमेश्वर के नाम को आदर और महिमा नहीं आएगी. You understand? समझ में आ रहा है? But when you grow, पर जब आप बढ़ोती करते हो, then increase in 1,000 times, हजारों गुना जब बढ़ते हो, it will bring glory to God's name, परमेश्वर के नाम को महिमा लाओगे. Everybody will see that, see how much God has blessed them. सभी लोग देंगे कि देखो इनको परमेश्वर ने कितना सारा आशीषित किया है. You can testify, you know, people will get a goosebumps. और तुम गवाही दोगे और लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे. You know, that much God will bless you. उतना परमेश्वर आपको आशीषित करेगा. 1,000 times more. हजारों गुना बढ़ोती. God is very generous. और परमेश्वर बहुत ही उदार. He have a great plan for you. महान योजना है उसकी आपके लिए. You know what? आपको बताया क्या? In brother Rambabu's meeting. भाई रामबाबू की सभा में. So he was preaching from Genesis chapter 12. उत्पत्ति के 12 अध्याय से वो प्रचार कर रहे थे. So he was telling when God called Abraham. और वो प्रचार करते वक्त बोल रहे थे कि जब परमेश्वर ने अब्राहम की बुलाहट की. So there is not only sacrifice involved, there is also promise involved. और उस बुलाहट में सिर्फ बलिदान नहीं था, उसमें वायदा भी था.
So when you called him, he has to leave everything, comes. You know, there are some sacrifices there. और जब परमेश्वर अब्राहम को बुलाता है तो उसको सब छोड़ के आना पड़ता है और उसमें कुछ बलिदान होता है. Yes, sacrifice is there. और वहां पर बलिदान है. But greater than your sacrifice. आपके बलिदान से भी ज्यादा. God's promise is greater. परमेश्वर का वादा बड़ा है. When God told Abraham, जब परमेश्वर ने अब्राहम को कहा, leave everything and come. सब कुछ छोड़कर मेरी तरफ आ. He is not calling him to live like a beggar. और ये बुला इसलिए नहीं बुला रहा है भिखारी होने के लिए. He is not calling him to, you know, suffer with sickness. और इसलिए नहीं बुला रहा है कि वो बीमारी से पीड़ित हो. He is not calling him for the life of failure. और जो है नाकामी का जीवन जीने के लिए नहीं बुला रहा. He is calling him for a great life, great promises. महान जीवन और महान वायदे पूरे करने के लिए वो बुला रहा था. You understand? समझ में आ रहा है. So there is also promise. और वहां पर वायदा भी है. He called him. बुलाया. And he promised him. और उसे वादा किया. And he said that you will become a great nation. और उसने कहा कि तू एक महान राष्ट्र बनेगा. And I will bless you and will become a blessing. और मैं तुझे आशीष करूंगा और तू आशीष बनेगा. You understand? समझ में आ रहा है. And your name will be great. और तेरा नाम महान होगा. That means you'll become famous. और इसका मतलब यह है कि तू प्रसिद्ध होगा. I don't know how many of you remember. मुझे पता नहीं कितने लोगों को याद है. Many years before I said. बहुत साल पहले मैंने कहा था. God will make your name famous. परमेश्वर आपका नाम प्रसिद्ध करेगा. But you don't try to become famous. पर आप प्रसिद्ध होने का प्रयास ना करो. Leave the job to God. और वो काम परमेश्वर के हाथ में छोड़ दो. You understand? समझ में आ रहा है. When you himself try to do. जब खुद प्रसिद्ध होने का प्रयास करते हो तो. You will not become a child of God. तुम परमेश्वर के संतान नहीं बनोगे. That is, you know. Other kind of people, I don't want to mention it. Other kind of people in the world, they try to become famous. और जो है दूसरे प्रकार के लोग होते हैं, उसका उल्लेख नहीं करना चाहता, वो ऐसे वो प्रसिद्ध होना चाहते हैं. In the world, इस दुनिया में. But for us, पर हमारे लिए, that job God is going to do. वो काम परमेश्वर का है. He said, I will make your name famous. उसने कहा कि मैं तेरा नाम प्रसिद्ध करूंगा. Don't say, Lord, I don't want to become famous. ऐसा ना बोलो, नहीं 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 परमेश्वर मुझे प्रसिद्ध नहीं होना. पैरों वेंडामे, पुगड़ों वेंडामे, पैर वेना, पुगड़ वेना. I don't want name, I don't want fame. मुझे नाम नहीं चाहिए, मुझे प्रसिद्धि नहीं चाहिए. No, God will give you a name. God will give you fame. परमेश्वर तुम्हें नाम भी देगा, तुम्हारा नाम ऊंचा भी करेगा और प्रसिद्ध भी करेगा. So while brother Rambabu was preaching this, जब भाई रामबाबू ये प्रचार कर रहे थे, I was thinking, मैं सोच रहा था, Lord, you gave that promise to Abraham. प्रभु आपने वो अब्राहम को वादा दिया. When you called me, जब आपने मुझे बुलाया, what promise you given me? क्या वादा आपने मुझे दिया था? The moment I asked that question, जिस क्षण मैंने वो सवाल पूछा, you know, Holy Spirit began to speak to me. आपको पता पवित्र आत्मा मुझे बातें करने लगा. When I called you, जब मैंने तुझे बुलाया, I told you that I will increase you 1,000 times more. जब मैंने तुझे बुलाया, मैंने तब तुझे कहा था कि मैं तेरी बढ़ोतरी 1,000 गुना करूंगा. While the Holy Spirit was talking to me, और तब जब पवित्र आत्मा मुझसे बात कर रहा था, suddenly brother Rambabu was telling, turn your Bible to Deuteronomy chapter 1. अचानक से रामबाबू भाई ने बोला कि जो है आपने पवित्र शास्त्र को व्यवस्था विवरण पहले अध्याय पर मोड़ो. And you told Told us to, you know, read this verse. और बोला कि ये वचन पढ़ो. I was like, you know, having a confirmation. और मैं बोला कि या हाँ मुझे कहीं से तो अंगीकार मिल गया है. Hallelujah. Hallelujah. 1,000 times more is the promise for our church. हजारों गुना बढ़ोती ये हमारे कलीसिया के लिए वायदा है. Everyone sitting in this place. Sorry. Everyone sitting in this place. यहाँ पर बैठा हुआ हर एक व्यक्ति. You should have 1,000 times more increase in your life. और तुम्हारे जीवन में 1,000 गुना बढ़ोती होनी है. Hallelujah. Hallelujah. You know, you should become in such a way. और आपको ऐसे कुछ होना है. In after some time. कुछ समय के बाद. When you tell how you used to be in the past, people will not believe. और जब आप कहोगे कि मैं पहले कैसे था, वो सुनकर लोगों को विश्वास नहीं होना चाहिए. Really? सही में? People will not believe. लोग विश्वास नहीं करेंगे. The people who see you now, और जो लोग आपको अभी देखते हैं, after 10 years, 10 साल के बाद, they will not be able to believe you are the same person. और वो विश्वास नहीं कर पाएंगे कि तुम वो वही व्यक्ति थे. Because you become such a big person. क्योंकि इतने बड़े व्यक्ति बन गए हो तुम. 1,000 times more. हजारों गुना बढ़ोती. God wants to increase you. परमेश्वर तुम्हारी बढ़ोती करना चाहता है. God wants to progress you. परमेश्वर तुम्हारी उन्नति करना चाहता है. You know, Paul is telling to Timothy. Paul is Timothy को बोलता है. Meditate on these things. और ये चीजों पे मनन कर. So that your progress.
has may be evident. ताकि तेरी जो है उन्नति साबित हो जाए. People should see that you are progressed. और लोगों ने देखना चाहिए कि तू उन्नति कर रहा है. People should see that every day you become better and better and better. लोगों ने देखना चाहिए कि हर एक दिन तो उत्तम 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 होते जा रहा है. Everybody seeing that you know you are progressing in your life. और सब लोग देख रहे हैं कि तू जीवन में उन्नति कर रहा है. You understand? समझ में आ रहा है? Bible tells so that your progress may be evident. और जो पवित्र शास्त्र कहता है कि ताकि तेरी उन्नति जो है वो दिखाई दे. Everybody should know that you are progressing. सभी लोगों को पता चलना चाहिए कि तुम उन्नति कर रहे हो. Everybody say with me. सभी लोग मेरे साथ कहे. My progress will be evident. मेरी उन्नति दिखाई देगी. People will see my progress. लोग मेरी उन्नति को देखेंगे. My progress will be evident. मेरी उन्नति दिखाई देगी. See, I want to tell you. देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ. If you're not going to progress, अगर आप उन्नति नहीं करोगे तो people will laugh at you. लोग आपके ऊपर हंसेंगे. Your neighbors will laugh at you. तुम्हारे पड़ोसी हंसेंगे. If you talk big big things, बड़े-बड़े बातें तब जब तुम करते हो तो people will look at you and laugh in sarcastic manner. और लोग निंदात्मक रूप से तुम्हारी तरफ देख के हंसेंगे. For many years these people are like this. बहुत साल से ये लोग ऐसे ही है. There are many people seen in the family, they have grown up. परिवार में बहुत सारे लोगों को देखो वो उन्नति किया उन्होंने. But still these people are struggling. पर ये लोग अभी भी संघर्ष उठा रहे हैं. People will laugh at you. लोग आपको देख के हंसेंगे. You know some people will tell. क्योंकि और कोई लोग ऐसे बोलेंगे. You know some people are asking, you know, you are going to church, you are praying. What is the use? कोई लोग बोल रहे थे कि तुम कलीसिया में जाते हो, चर्च में जाते हो, प्रार्थना करते हो, इसका फायदा क्या? If you are not progressing, people will speak like that. अगर तुम उन्नति नहीं करते हो, तो लोग ऐसे ही कुछ बात करते रहेंगे. But when you progress, पर जब तुम उन्नति करते हो, people will see that my God, something is happening in these people's life. और लोग देखकर बोलेंगे मेरे प्रभु इस व्यक्ति के जीवन में कुछ तो हो रहा है. I speak progress into your life. तुम्हारे जीवन में उन्नति बोलता हूँ. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Move from this place. इस जगह से मोड़ो. I speak progress. मैं उन्नति बोलता हूँ. Every one of you progress in your life. यहाँ पर बैठा हर एक व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति करो. Every hindrance for your progress, I rebuke it in Jesus' name. उन्नति के बीच में आने वाले हर एक रुकावट यीशु के नाम से तोड़ देता हूँ. Do you receive this progress? क्या आप इस उन्नति को ग्रहण कर रहे हो? You should progress. तुम्हें उन्नति करनी है. Young people, you should progress. नवयुवक तुम्हें उन्नति करनी है. We should make a tremendous progress. हमें भारी मात्रा में उन्नति करनी है. You understand? समझ में आ रहा है? Not, you know, it's not going to happen in, you know, 30 years. It's going to happen in 3 years itself. अगले 30 साल में नहीं होगा, पर अगले 3 साल के अंदर होगा. Within next 3 years, we are going to make tremendous progress. अगले 3 साल के अंदर भारी मात्रा में उन्नति करोगे. Within 3 years, we are going to make tremendous progress. अगले 3 साल के अंदर तुम भारी मात्रा में उन्नति करोगे. Commit yourself to God. Commit yourself to Word of God. और खुद को जो परमेश्वर के प्रति प्रतिबद्ध करो और परमेश्वर के वचन के प्रति प्रतिबद्ध करो. Meditate on God's Word. परमेश्वर के वचन पे मनन करो. Develop a passion for God's Word. परमेश्वर के वचन से लेके शिद्दत निर्माण करो. When you started to meditate on God's Word day and night. और जब तुम दिन रात परमेश्वर के वचन पे मनन करते हो. Nobody can able to stop your progress. कोई भी तुम्हारी उन्नति को रोकेगा नहीं. You will have a great success. और तुम्हें महान सफलता मिलेगी. Hallelujah. Hallelujah. I want to tell you this. मैं आपको ये बताना चाहता हूँ. You know, we have to be very serious. हमें बहुत ही गंभीर होना है. You have to take God's word very serious. परमेश्वर के वचन को बहुत गंभीर रूप से लेना है. We should make tremendous progress now. भारी मात्रा में उन्नति करनी है हमें. 1000 times more. हजारों गुना बढ़ोतरी. From where we are. जहां पर भी हम हैं. Hindrance will come. रुकावटें आएगी. Lot of challenges will come. बहुत सारी चुनौतियां आएगी. Discouragement will come. निराशा आएगी. It may sometimes there are certain things may be stopped for some times. कभी कभार ऐसा दिखेगा कि कोई चीज बंद हो गई है. But you should keep on making progress. पर तुम्हें उन्नति करते रहना है. One of the important thing. सबसे महत्वपूर्ण बात. It's very important. बहुत ही महत्वपूर्ण. I want to release to you. मैं आपके तरफ खुली करना चाहता हूँ. Which is very important for progress. उन्नति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है. You know what? आपको पता है क्या? Boldness. हिम्मत. Two days while I was sitting. दो दिन जब मैं बैठा था. While I was sitting in the meeting of Brother Ram Babu. भाई राम बाबू के सभा में जब मैं बैठा था. I only was, you know, believing God for one thing. और मैं परमेश्वर पर सिर्फ एक चीज के लिए विश्वास कर रहा था. There may be people, you know, believing God for prosperity, you know,
the anointing which is in him for prosperity should come upon him. कोई लोग जो है समृद्धि पे विश्वास करते रहेंगे और उनके ऊपर जो समृद्धि का अभिषेक है वो हमारे ऊपर आए उस पे विश्वास करते रहेंगे. But while I was sitting there, पर जब वहां पर मैं बैठा था, I was not trying to catch a kind of a prosperity anointing from him. और जो है उस समृद्धि की अभिषेक जो था उसको मैं पकड़ने की कोशिश नहीं कर रहा था. Why? Because I already have it. क्यों? क्योंकि मेरे पास पहले से ही है. You understand? समझ में आ रहा है? But another thing I want to catch from him. पर दूसरी चीज मैं उससे पकड़ना चाहता था. That is boldness. और वो है हिम्मत. Courage. धैर्य. What? क्या? Boldness. हिम्मत. Courage. धैर्य. You know what? आपको पता है क्या? Whatever Brother Rambabu spoke. जो भी रामबाबू भाई ने बात की. I already spoke. मैं पहले उसके बारे में बात किया था. But you know what? पर आपको पता है क्या? I have not made progress like him. पर उसके जैसे मैंने उन्नति नहीं की. You know why? आपको पता है क्यों? Because of lack of courage. और बहुत सारा धैर्य जो मेरे अंदर धैर्य की कमी थी. He was so bold, he was so courageous. और वो बहुत ही धैर्यवान, बहुत ही हिम्मतवान था. You cannot see bold man like him. उसके जैसा हिम्मतवान व्यक्ति आप देख ही नहीं सकते. Under the sun, he is not afraid of any man. और उस सूर्य के नीचे वो किसी भी मनुष्य से डरता नहीं. There was so much of threat happening to him. उसके तरफ बहुत सारी धमकियां आने लगी थी. So somebody told something. किसी ने तो कुछ कहा. Like you know, wife, you know, we have to go through all these things. और किसी ने तो कहा कि हमें ये सारी परिस्थिति क्यों जाना पड़ता है. But you know what, brother Rambabu said? पर आपको पता है कि वो रामबाबू भाई ने प्रत्युत्तर क्या दिया? Nobody. कोई भी. Nobody can make me afraid. कोई भी मुझे डरा नहीं सकता. Nobody can put a pressure on me. कोई भी मुझ पर दबाव नहीं डाल सकता. You understand? समझ में आ रहा है? So don't apply this boldness in a wrong manner. और गलत तरीके से इस हिम्मत को ना चलाओ. Like I will not listen to my mother, my father. मैं मेरी माँ बाप की सुनूंगा नहीं. I will not, you know, afraid. Let them tell whatever I want to tell. It's a wrong application of these things. और मैं उनसे डरूंगा नहीं. जो कहना चाहते वो करे. अभी इस प्रकार की हिम्मत को गलत तरीके से हम लोग. I will not prepare food for my husband. I will not afraid. और मैं मेरे पति से डरूंगी नहीं. उसके लिए खाना नहीं बनाऊंगी. Even if he shout also, I will not be afraid. वो उसको जितना चिल्लाना है चिल्लाने दो. मैं नहीं डरूंगी. This is a wrong application of this boldness. और ये गलत प्रकार की हिम्मत है. For us to go forward in the things of God. परमेश्वर के चीजों में ऊपर जाने के लिए हमारे लिए we need boldness and courage. हमें हिम्मत और धैर्य की जरूरत है. I want to give you this verse. और मैं आपको ये वचन देना चाहता हूँ. This will help you to go forward. ये वचन आपको आगे जाने के लिए मदद करेगा. So when I started this year, you know, God was giving me this verse. और जब मैंने इस साल की शुरुआत की तो परमेश्वर मुझे ये वचन दे रहा था. Joshua chapter 1. योशुआ का पहला अध्याय. God is telling to Joshua. और परमेश्वर जो है योशुआ को कह रहा था. Verse 5 onwards. और 5 नंबर के वचन से. Before that he told. और उसके पहले उसने कहा था. Moses is dead. और मूसा मर गया है. But I am with you. और मैं तुम्हारे साथ हूँ. As I was with Moses, I'll be with you. और जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे मैं तुम्हारे साथ हूँ. Then he said. और उसने कहा. In verse 5. पांच नंबर के वचन में. No man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. और तेरे जीवन के दिनों में तेरे सामने कोई भी मनुष्य खड़ा नहीं रह पाएगा. जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे मैं तेरे साथ हूँ. मैं ना तो कभी छोड़ूंगा तुझे ना तो कभी तेरा त्याग करूंगा. So say with me, no man shall be able to stand before me. और मेरे साथ कह के कोई भी मनुष्य मेरे सामने खड़ा नहीं रह पाएगा. Nobody can threaten me. कोई भी मुझे धमकी नहीं दे पाएगा. Nobody can put me in fear. कोई भी मुझे डर में नहीं. Because God is with me. क्योंकि परमेश्वर मेरे साथ है. Hallelujah. Hallelujah. Bible tells. पवित्र शास्त्र कहता है. Proverbs 29. और नीति वचन के 29वें अध्याय में. The fear of man is a trap. मनुष्य का डर एक जाल है. You should never afraid of anyone. किसी से भी डरने की जरूरत नहीं.
No man be able to stand before you all the days of your life. और तेरे जीवन के पूरे दिनों में तेरे सामने कोई भी मनुष्य खड़ा नहीं रह पाएगा. As I was with Moses, so I'll be with you. जैसे मैं मूसा के साथ था, मैं तेरे साथ भी रहूँगा. I will not leave you nor forsake you. मैं ना तो कभी तुझे छोड़ूंगा ना तो कभी तेरा त्याग करूंगा. And the next verse. और दूसरा वचन उसके बाद. Be strong and of good courage. For to this people you shall divide as an inheritance the land which I swore to the fathers to give to them. Aur mazboot ho aur acha dhairya rakh. Verse 6. Joshua chapter 1 verse 6. योशुआ का पहला अध्याय 6वां वचन. इसलिए हियाव बांधकर दृढ़ हो जा, क्योंकि जिस देश के देने की शपथ मैंने इन लोगों को जो पूर्वजों में खाई थी उनका अधिकारी तू इन्हें करेगा. Only be strong and of very courageous, that you may observe to do according to all that law which Moses my servant commanded you, and do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. इतना हो कि तू हियाव बांधकर और बहुत दृढ़ होकर जो व्यवस्था मेरे दास मूसा ने तुझे दी है उन सब के अनुसार करने में चौकसी करना, और उस से तो दाहिने मुड़कर और न बाए, तब तब जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा नाम सफल होगा. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित से कभी ना उतरने पाए, इसमें दिन रात ध्यान दिए रहना, इसलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होगे और तू प्रभावशाली होगा. Again he's saying, have I not commanded you, be strong and of good courage, do not be afraid nor dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. फिर एक बार परमेश्वर कहता है, क्या मैंने तुझे आज्ञा नहीं दी थी, हियाव बांधकर दृढ़ हो जा, भय ना खा और तेरा मन कच्चा न हो, क्योंकि जहां जहां तू जाएगा वहां तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे संग रहेगा. यू सी हियर, यहां पर देखा आपने व्हाट बाइबल टेल्स, पवित्र शास्त्र क्या कहता है. नाउ जोशुआ इज गोइंग टू टेक अ न्यू रिस्पांसिबिलिटी. अभी योशुआ जो था वो नई जिम्मेदारी लेने पर था. इज गोइंग टू स्टार्ट अ जर्नी, और वो एक प्रवास शुरू करना चाहता, लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, और उसके साथ बहुत सारी जिम्मेदारियां थी. यस टू लीड दिस पीपल टू द प्रॉमिस लैंड, और जो है वायदे हुए जो वो भूमि थी वहां पर लोगों को उसको लेके जाना था. सो मेनी चैलेंजेस गोइंग टू कम, बहुत सारी चुनौतियां आने वाली है. दे आर गोइंग टू यू नो बैटल विद मेनी नेशंस, और बहुत सारे राष्ट्रों के साथ वो युद्ध करने वाले हैं. बट गॉड नोज दैट ही विल गिव देम अ विक्ट्री, और परमेश्वर को पता था कि वो उन्हें जय देने वाला है. आई वांट टू टेल यू टुडे, मैं आपको आज बताना चाहता हूं, गॉड नोज दैट ही इज गोइंग टू गिव यू अ विक्ट्री. परमेश्वर जानता कि वो तुम्हें जय वाला है. From every sickness, हर एक बीमारी से, God knows that you will get a victory. परमेश्वर पता है कि आपको वो जय देने वाला है. From every challenges, हर एक चुनौतियों से, Already God knows that you will get a victory. पहले ही परमेश्वर को पता है कि तुम्हें उसमें जय मिलेगा. Only thing, you should not get discouraged. सिर्फ बात ये है कि तुम्हें निराश नहीं होना. You should not give up. तुम्हें हार नहीं माननी है. You should not allow fear to control your life. डर को इजाजत नहीं देनी है तुम्हारे जीवन को नियंत्रित करने के लिए. In the name of Jesus, यीशु के नाम से, I rebuke the spirit of fear. और डर की आत्मा को ठुकराता हूँ. Every spirit of fear, I rebuke it in Jesus. हर एक डर की आत्मा में तुझे यीशु मसीह के नाम से ठुकराता हूँ. I want to tell you this. मैं आपको ये बताना चाहता हूँ. Whether it's a cancer, TB, HIV. कैंसर हो, टीबी हो या HIV. Never afraid. डरो नहीं. I'm telling you, never afraid. You'll overcome those things. बिल्कुल भी डरो नहीं, तुम उसपे जीत पाओगे. Never live in fear. डर में कभी ना ही जियो. Rebuke the spirit of fear in the name of Jesus. मैं डर की आत्मा को यीशु मसीह के नाम से ठुकराता हूँ. I rebuke the spirit of fear. डर की आत्मा को यीशु के नाम से ठुकराता हूँ. You know, shall I tell you? क्या मैं आपको कुछ बताऊँ? People who are living with that sickness, they have fear. Sometimes that is also, you know,
अंडरस्टैंडेबल और जो लोग बीमारी में रहते हैं उनके अंदर एक डर रहता है हाँ हम उस डर को समझ सकते हैं बट बिफोर एनी सिकनेस कम पीपल हैव फियर ऑफ दैट सिकनेस पर कोई बीमारी आने से पहले ही उस बीमारी के बारे में डरने लगते हैं whether I'll get this disease whether I will get that disease ये मुझे रोग आएगा क्या वो मुझे रोग आएगा क्या no you are in my church it will not come नहीं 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 तुम मेरे कलीसिया में हो वो रोग नहीं आएगा it will not come नहीं आएगा वो रोग none of those diseases will come किसी भी प्रकार के रोग तुम्हारे अंदर नहीं आएंगे you understand समझ Anywhere little boils come, people have a doubt. और कोई छोटी फोड़ी आती है तो बोलती है कि उनको एक संदेह आने लगता है. Anywhere little boils come, they have a problem. They are afraid, living in fear. और कोई भी तो एक छोटी फोड़ी आती है तो बोलती है कि अभी क्या हो रहा है वो डर में जीने लगते हैं. But I want to tell you. मैं आपको बताना चाहता हूँ. I rebuke the spirit of fear in your life. और डर की आत्मा तुम्हारे जीवन से निकाल देता हूँ, ठुकरा देता हूँ. How many times God is telling Joshua? कितने बार परमेश्वर योशुआ को बता रहा था? Because God knows that it is man's tendency to give up and get discouraged. Dismayed and live in fear as he faced some challenges. क्योंकि परमेश्वर को पता था कि मनुष्य की क्षमता ही यही है कि डर में जीना, निराशा में जीना और जो है वो चुनौतियों को जब चुनौतियों का सामना करता है, चुनौतियों में वो जो है डरता है और उसकी क्षमता कम हो जाती है. When you feel like you're going down in your life, don't be afraid. और जब तुम्हें ऐसे लगता है, महसूस करते हो कि मैं जीवन में नीचे जा रहा हूं, तो डरो नहीं. How many times God is telling? कितने बार परमेश्वर कह रहा था? Be strong and courageous. मजबूत हो, धैर्यवान हो. Again is telling. फिर एक बार बोलता है. Do not be afraid. Do not be dismayed. डर नहीं और निराश नहीं हो. Only be strong and courageous. सिर्फ धैर्यवान हो और मजबूत हो. Again is telling. Have I not commanded you? फिर एक बार वो कहता क्या मैंने तुझे आज्ञा नहीं दी थी? God has commanded us to be strong and courageous. परमेश्वर ने हमें आज्ञा दी है मजबूत होने की, धैर्यवान होने की. When we have the kind of boldness, जब उस प्रकार की हिम्मत हमारे अंदर होती है, we will go forward in our life. हम हमारे जीवन में आगे जाएंगे. It is the fear which is stopping in our life. वो डर है हमारे जीवन में जो हमें रोक के रखता है. But Proverbs 28 Bible tells. पर नीति वचन का 28वां अध्याय पवित्र शास्त्र कहता है. Righteous are bold like lion. और धर्मी सिंह के समान जो है हिम्मतवान होते हैं. And in another place Bible tells. और दूसरी जगह पवित्र शास्त्र कहता है. About the lion. और सिंह के बारे में. When lion take one step forward, never turn back. जब वो शेर एक बार कदम आगे लेता है, वो कभी पीछे नहीं हटता. Lion is not going to get afraid and turn back. और वो शेर जो है कभी भी डर के पीछे नहीं मोड़ेगा. I'm telling you. मैं आपको बताता हूँ. The important thing in the lion is attitude and the boldness. और जो है शेर में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है? मानसिकता और वो हिम्मत. Lion is not the biggest animal in the jungle. और इस जंगल का जो है शेर सबसे बड़ा राजा नहीं है. Elephant is bigger. और जो है हाथी बड़ा है. There are many other animals are bigger. बहुत सारे प्राणी बड़े हैं उससे. Even a buffalo is bigger than a lion. और भैंस भी शेर से बड़ी है. You understand? समझ में आ रहा है. But lion is not afraid of anything. पर वो शेर किसी से भी नहीं डरता. Whenever lion goes, every other animal fear gets struck. Even elephant is afraid of lion. जब भी शेर आगे जाता है, सारे प्राणी डरने लगते हैं और हाथी भी उससे डरता है. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Bible tells you are righteous or bold like lion. पवित्र शास्त्र कहता है कि धर्मी जन सिंह के समान हिम्मतवान रहते हैं. Receive boldness in this morning. इस सुबह के समय उस हिम्मत को ग्रहण करो. You will keep on making progress. और आप उन्नति करते रहोगे. God has told Joshua again and again. परमेश्वर ने योशुआ को बार बार कहते रहा. Be strong and courageous. और धैर्यवान हो, मजबूत हो. And God is telling, I am with you. और परमेश्वर यह भी कहता था कि मैं तेरे साथ हूँ. Wherever you keep your foot, I will give you that place. जहां पर भी तू तेरे कदम डालेगा, वो जगह मैं तेरी होने दूंगा. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. I release divine boldness in your life. तुम्हारे जीवन में अलौकिक उन्नति को खुली करता हूँ. आलोकिक हिम्मत को खुली करता हूँ. Everybody said, "I receive it." सभी लोग मेरे साथ कहें, मैं ग्रहण कर रहा हूँ. I release divine boldness in your life. मैं आलोकिक हिम्मत को तुम्हारे जीवन में खुली कर रहा हूँ. I release divine boldness in your life. और आलोकिक हिम्मत को तुम्हारे जीवन में खुली कर रहा हूँ. Hallelujah. Hallelujah. I want to tell you. मैं आपको बताता हूँ. If you just have this boldness. अगर आपके अंदर सिर्फ यह हिम्मत आएगी. Nobody can stop your progress. कोई भी तुम्हारी उन्नति को रोकेगा नहीं. I speak boldness. मैं हिम्मत बोलता हूँ. Make progress. और जो तुम उन्नति करो. In Jesus name. यीशु के नाम से. In Jesus name. यीशु के नाम से. I'm telling you. मैं तुम्हें बता रहा हूँ. No sickness can.
कोई बीमारी तुम्हें रोक नहीं सकती. नो फाइनेंशियल प्रॉब्लम कैन स्टॉप यू. कोई भी पैसे की परिस्थिति तुम्हें रोक नहीं सकती. हालेलुया हालेलुया. नो बडी नो मैन नो डेविल नथिंग कैन स्टॉप यू. कोई भी कोई मनुष्य कोई भी शैतान कोई तुम्हें नहीं रोक सकता. शैल आई टेल यू समथिंग. क्या मैं आपको और कुछ बताऊं. लास्ट फोर वीक्स आई वाज टीचिंग अबाउट सनशिप. पिछले चार हफ्तों से मैं पुत्रत्व के बारे में आपको सिखा रहा था. यू मस्ट नो योर लेवल. और तुम्हें तुम्हारा स्तर को जानना है. यू नो व्हाट. आपको पता है क्या. एज अ चाइल्ड ऑफ गॉड. परमेश्वर के संतान होने के नाते. यू नो योर सन. तुम्हें पता है कि तुम पुत्र हो. यू आर अ सन. तुम पुत्र हो. यू नो योर गॉड्स सन. और तुम परमेश्वर के पुत्र हो. वी आर अ मैन सर्वेंट. और जो है मनुष्य की हम सेवक है. यस. हाँ. एवरीबॉडी शुड सर्व ईच अदर. सभी लोगों को एक दूसरे की सेवा करनी है. यू अंडरस्टैंड. समझ में आ रहा है. वी आर अ मैन सर्वेंट. हम मनुष्य के सेवक है. यू अंडरस्टैंड. समझ में आ रहा है. बाइबल टॉक्स अबाउट लीडरशिप एज सर्विंग. पवित्र शास्त्र अगुवाई के बारे में जब बात करता है तो वो सेवा के बारे में बात करता है. जीसस सेड द सन ऑफ मैन डिड नॉट कम टू बी सर्वड बट टू सर्व. और यीशु मसीह ने वहां पर कहा कि मनुष्य का पुत्र जो है सेवा लेने के लिए नहीं आया पर सेवा करने के लिए आया. यू अंडरस्टैंड. समझ में आ रहा है. वी आर अ मैन सर्वेंट. हम मनुष्य के दास है. बट आई वांट टू टेल यू. पर आपको बताना चाहता हूं. You are the devil's master. हम जो है शैतान के मालिक है. यू अंडरस्टैंड. समझ में आ रहा है. यू आर अ गॉड्स सन. हाँ, परमेश्वर के पुत्र हो. यू आर अ मैन सर्वेंट. मनुष्य के सेवक हो. यू आर द डेविल्स मास्टर. और शैतान के मालिक हो. द डेविल इज अंडर योर फीट. शैतान तुम्हारे कदमों तले. यू नो समटाइम आई फॉरगेट अबाउट हिम. आई एम टेलिंग यू आई एम द पास्टर. नो आई डोंट थिंक मच अबाउट हिम. कभी कभार जो है उसके बारे में मैं भूल ही जाता हूँ. मैं बताना चाहता हूँ कि मैं ज्यादा उसके बारे में कभी सोचता ही नहीं. You understand? समझ में आ रहा है? I'm not coming to us and often talking about the devil. और मैं बार बार जाके मैं जब किसी के साथ शैतान के बारे में बात नहीं करता. I have so much to talk about my God. मेरे परमेश्वर के बारे में बहुत सारी बातें करने की है मेरे पास. The name of Jesus. यीशु के नाम से. Be bold. हिम्मतवान हो. Be strong. मजबूत हो. Be courageous. धैर्यवान हो. Take this Joshua chapter 1. और यहोशुआ के पहले अध्याय को लो. Read it again and again. बार बार पढ़ते रहो. There it Bible says. वहाँ पर पवित्र शास्त्र कहता है. Do not turn from right or left. और जो है दाहिने बाईने से मोड़ मत. What God has spoken to you, what God has commanded you, keep on meditating on this thing. जो भी परमेश्वर ने कहा है, जो भी आज्ञा दी है, उस पे मनन करते रहे. And you will be keep on making progress. और तुम उन्नति करते रहोगे. As we are going to move forward with boldness. और जैसे तुम हिम्मत के साथ आगे बढ़ते रहोगे. We are going to see 1,000 times more in our life. तुम हजारों गुना अपने जीवन में बढ़ोतरी देखोगे. Let me read one more scripture. और एक शास्त्र भाग पढ़ता हूँ. Second Chronicles. दूसरा इतिहास. Chapter 16, verse 9. 16 नंबर का वचन. 16 नंबर का अध्याय 9 नंबर का वचन से पढ़ेंगे. Second Chronicles. दूसरा इतिहास. Verse 9. Chapter 16, verse 9. 16 अध्याय 9 नंबर का वचन. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on the behalf of those whose heart is loyal to him. देख यहोवा की दृष्टि सारे पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उसकी सहायता में वह अपनी सामर्थ्य दिखाए. तूने यह काम. I will first of all tell you the context of the story. पहले जो है इसके बारे इस कहानी के पार्श्व भूमि आपको बताता हूँ. If you read it from before, अगर उससे पहले पढ़ते हो तो. Let me read verse 7 onwards. 7 नंबर के वचन से मैं पढ़ता हूँ. And at the time that Hanani the seer came to Asa, king of Judah, and said to him, Because you have relied on the king of Syria, and have not relied on the Lord your God, therefore the army of the king of Syria has escaped from your hand. उस समय हनानी दर्शी यहूदा के राजा आसा के पास जाकर कहने लगा, तू ने जो अपने परमेश्वर यहोवा पर भरोसा नहीं रखा वरन आराम के राजा ही पर भरोसा रखा है, इस कारण आराम के राजा ही सेना तेरे हाथ से बच गई है. Where the Ethiopians and the Lubim not a huge army with very many chariots and horsemen, yet because you relied on the Lord, he delivered them into your hand. क्या कुशियों और लूबियों की सेना बड़ी न थी और क्या उनमें बहुत से रथ और सवार न थे, तो भी तूने यहोवा पर भरोसा रखा, इस कारण उनको तेरे हाथ में कर दिया. Now let's read the verse 9. अभी 9 नंबर का वचन पढ़ेंगे. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him.
In this you have done foolishly, therefore from now on you shall have wars. अभी 9 नंबर का वचन पढ़ेंगे. देख यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उनकी सहायता में वह अपने सामर्थ्य दिखाए. तूने यह काम मूर्खता से किया है, इसलिए अब से तू लड़ाइयों में फंसा रहेगा. द मैन ऑफ गॉड गोइंग एंड टेलिंग किंग आसा, और जो है कि राजा आसा को जो है परमेश्वर का मनुष्य जाके बोलता है, इंस्टेड ऑफ ट्रस्टिंग इन द लॉर्ड, और परमेश्वर के ऊपर भरोसा करने के बजाय, यू वेंट एंड ट्रस्टेड द सीरियन, और जो सीरियन के ऊपर तूने भरोसा रखा, एंड द मैन ऑफ गॉड इज टेलिंग, और परमेश्वर का जन ऐसे बोलता है, व्हाई यू डिड दिस, तुमने ऐसे क्यों किया, प्रीवियसली, पहले, ह्यूज आर्मीज हैज कम अगेंस्ट यू, और बड़ी सेना तुम्हारे विरोध में आई थी, बट बिकॉज यू ट्रस्टेड इन द लॉर्ड, पर तुमने परमेश्वर में भरोसा रखा, इसलिए गॉड हैज डिलीवर्ड देम इनटू योर हैंड्स, परमेश्वर ने क्या किया, उनको तेरे हाथों के नीचे दिया, यू आर एबल टू नो ओवरकम देम, तुम उस पे जय पा चुके, बट नाउ, पर अभी व्हाट हैपेंड, क्या हुआ, द पास्ट गॉड हैज यू नो गिवन यू विक्ट्री बिकॉज यू ट्रस्टेड हिम, और पहला जो परमेश्वर था उसने तुम्हें जय दिया था, क्यों, क्योंकि तुमने उस पे विश्वास किया था, बट नाउ, पर अभी यू गो ऑन ट्रस्टिंग अ मैन, और एक पुरुष में जाके तो विश्वास करता है, एंड ही इज टेलिंग, और वो बोलता है, द हाइस ऑफ द लॉर्ड इज यू नो गोइंग थ्रू एंड फ्रो, और वो बोलता है कि यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर फिरती रहती है, गॉड इज लुकिंग यू नो द होल अर्थ, और परमेश्वर क्या कहता है, पूरी पृथ्वी भर वो देखते रहता है, होल अर्थ, उसकी दृष्टि पूरी पृथ्वी पर लगी रहती है, लुकिंग फॉर समवन, और किसी को तो देखता है, हूज हार्ट इज कमिटेड टू हिम, और जो जिसका हृदय जो है उसकी तरफ निष्कपट है, हु इज लुकिंग फॉर समवन हूज हार्ट इज committed to him, और किसकी खोज में है और किसको देखता है जिसका हृदय परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध है. When he sees someone whose heart is committed, जब वो देखता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसका हृदय परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध है, God is going to show that person how much is big, how much is strong, how much is powerful. He's going to show to that through that person. तो परमेश्वर क्या करेगा? परमेश्वर उस व्यक्ति के द्वारा दिखाएगा कि वो कितना सामर्थ्यशाली है, वो कितना मजबूत है, वो कितना बलवान है. Hallelujah. Hallelujah. God is looking for someone whose heart is loyal, committed, dedicated towards him. परमेश्वर किसकी खोज में है? जिसका हृदय परमेश्वर की तरफ ईमानदार, समर्पित, प्रतिबद्ध है. I'll tell you, you know what the word committed means. और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो शब्द यहां पर निष्कपट या तो प्रतिबद्ध, इसका अर्थ क्या है. I saw in dictionary. मैंने डिक्शनरी में देखा. The word committed means. और ये प्रतिबद्ध, ये इसका शब्द का अर्थ ये है. Loyal and willing to give your time and energy to something that you believe in. और ईमानदार, ईमानदार और इच्छुक, और अपना समय जो है उस चीज के लिए, अपना समय और अपनी ऊर्जा उस चीज पे देना जिस पे तुम विश्वास करते हो. Another word, another meaning for committed. और प्रतिबद्ध का दूसरा एक अर्थ ऐसा है. Having promised to be involved in a plan of action. और जो है तुम्हारी जो भी योजना है कृति की उसमें जो है वायदा रखना. People nowadays talk about committed relationship. और लोग जो है इन दिनों में जो है जो संबंध जो है उसमें कमिटमेंट देने के लिए जो है बंद किया है. Talk about. और उसके बारे में जो है बात करने के उसके बारे में बात करना उन्होंने बंद किया है. Talk about committed relationship. Nowadays people talk about committed relationship. Talk about committed. इन दिनों में जो है लोग जो है ये कमिटेड रिलेशनशिप, मतलब जो है प्रतिबद्ध का जो संबंध होता है उसके बारे में वो बात करने करते हैं. Facebook you can see somebody's status, single and somebody is committed. और जो है Facebook में आप किसी का स्टेटस देखते हो, किसी कोई तो का स्टेटस है सिंगल और किसी का कमिटेड. And somebody says that, you know, I'm in committed relationship. और कोई कोई ऐसा बोलता है कि मैं committed relationship में हूँ. That is, you know, they learn to use some words, but they don't really understand what commitment means. और वो जो है कोई शब्द को पकड़ लेते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं पर उसका अर्थ वो नहीं जानते. Committed relationship. और जो है प्रतिबद्ध संबंध. God is also looking for that kind of relationship. परमेश्वर भी इसी प्रकार के संबंध की खोज में है. If someone is committed to the Lord. अगर कोई परमेश्वर के प्रति प्रतिबद्ध है तो. Where his heart is loyal. जहां पर उसका हृदय पूरे ईमानदारी से भरा है. Committed means. प्रतिबद्ध मतलब. Where you should be willing to give your
time and energy. जहां पर तुम अपना समय और तुम्हारा ऊर्जा देने की इच्छा रखते हो. You understand? समझ में आ रहा है? So, are you giving your time and energy to the Lord? क्या तुम तुम्हारा समय और तुम्हारी ऊर्जा जो है परमेश्वर को देते हो क्या? Can you able to tell yes? I am in a committed relationship with my father. क्या तुम ऐसे बोल पा सकते हो कि हाँ मैं मेरे पिता के प्रति जो है प्रतिबद्ध रिलेशनशिप में हूं. When God sees someone, जब परमेश्वर किसी को देखता है, that is committed to me, और वो कि वो मेरी तरफ प्रतिबद्ध है, I'm telling you, मैं आपको बताता हूं, tremendous blessing will come in that person's life. भारी आशीष उस व्यक्ति के जीवन में आएगी. When God sees that somebody's heart is committed to me, जब परमेश्वर देखता है कि किसी व्यक्ति का हृदय मेरी तरफ प्रतिबद्ध है. He's looking for people searching around the whole earth, looking for someone who's committed to him. और वो पूरे दुनिया भर की खोज में इस प्रकार की लोगों को देखता है जो उसकी तरफ प्रतिबद्ध है. When you are committed to him, जब आप परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध होते हो, he is committed to you to show himself so strong on behalf of you. तो वो तुम्हारी तरफ प्रतिबद्ध होता है ये दिखाने के लिए कि वो कितना मजबूत है. If your heart is fully committed to him, अगर तुम्हारा हृदय पूरी तरह से उसकी तरफ प्रतिबद्ध है, तो where your heart is upon the Lord, where you are able to give your time and energy to him, जहां पर तुम्हारा हृदय पूरी तरफ से परमेश्वर पे लगा हुआ है और तुम तुम्हारा समय और तुम्हारी ऊर्जा जो परमेश्वर को देते हो. Some of you, all you can do is, you know, just try to come to church on Sunday. और आप में से कोई लोग ज्यादा से ज्यादा क्या करते हो कि जो है हर रविवार जो है कलीसिया में आने का प्रयास करते हो. Sometimes that also somebody has to tell, you know, please come, somebody is forcing. कभी कभार उस चीज के लिए भी किसी ना किसी को जबरदस्ती करनी पड़ती है आपको कि जो है कृपा करके आ जाओ. So when they leave, step out of the church, तो जब वो कलीसिया से बाहर जाते हैं, they will not think anything about God. परमेश्वर के बारे में कुछ भी नहीं सोचेंगे. And they will not be interested in any of those things. और बाकी के चीजों में दिलचस्पी नहीं रखेंगे. In fact, the things of God is pouring to them. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर के वचनों की से लेके चीजें जो है उनके लिए बहुत ही बोरिंग होती है. You understand? समझ में आ रहा है? And they are so busy with other things. बाकी के चीजों में व्यस्त रहते हैं. They get into trouble, जब वो परेशानी में गिरते हैं, then they will pray. तब वो प्रार्थना करेंगे. Then sometime they will fast also. कभी कभार वो उपवास भी करेंगे. You understand? समझ में आ रहा है? They'll fast, they'll pray. उपवास करेंगे, प्रार्थना करेंगे. And they'll tell to pastor, please pray for me. पास्टर को भी बोलेगा, पास्टर मेरे लिए प्रार्थना करो. Then they will come to church regularly. और हर रविवार कलीसिया आएंगे. When they get into trouble, जब वो परेशानी में गिरते तो. Other time, बाकी समय, they don't think anything about him. परमेश्वर के बारे में कुछ सोचते ही नहीं. You preach God's word, they'll be thinking about something else. और आप परमेश्वर के वचन का प्रचार करो और दूसरी चीज के बारे में वो सोचते रहेंगे. You preach God's word, you know, they'll be looking in their phone. और जब परमेश्वर का वचन का तुम प्रचार करोगे तो वो अपना ध्यान फोन पे लगाए रखेंगे. But you know what? पर आपको पता है क्या? Bible tells. पवित्र शास्त्र कहता है. You know, God's eyes is looking for the person whose heart is committed towards him. और परमेश्वर की नजरें उस व्यक्ति के खोज पे है इस दुनिया भर जिसका हृदय परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध है. If you are committed, अगर आप प्रतिबद्ध हो तो he is also committed. वो भी तुम्हारी तरफ प्रतिबद्ध है. He is committed to show himself strong in behalf of you. और तुम्हारे द्वारा वो जो है ये दिखाने के लिए प्रतिबद्ध है कि वो कितना मजबूत है, वो कितना बलवान है. इज लुकिंग हु इज कमिटेड फॉर मी, हु इज कमिटेड. और वो ऐसे देखता है मेरे लिए कौन प्रतिबद्ध है, कौन प्रतिबद्ध है. यू आर कमिटेड, आई एम गोइंग टू डू समथिंग ग्रेट. तुम प्रतिबद्ध हो तो मैं तुम्हारे लिए कुछ तो महान करने वाला हूँ. आई एम गोइंग टू डेमोन्स्ट्रेट माई पावर, और मैं मेरा सामर्थ्य का प्रदर्शन करूंगा. इफ यू आर कमिटेड टू गॉड, नो डिफीट इन योर लाइफ. अगर तुम परमेश्वर के प्रति प्रतिबद्ध हो तो तुम्हारे जीवन में कोई हार नहीं. गॉड विल इवन शेक द किंगडम टू डिलीवर यू. परमेश्वर राज्य को भी हिलाएगा तुम्हारी छुटका देने के लिए. ही विल चेंज रूल्स एंड रेगुलेशंस, और वो नियमों को भी बदल देगा. ही विल चेंज anything for you. तुम्हारे लिए वो कुछ भी बदल देगा. You know nothing can, you know, harm you, I'm telling you. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कोई भी चीज तुम्हारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती. When God is committed, when he decided that he wants to show himself strong in behalf of you,
जब परमेश्वर प्रतिबद्ध होता है और जब वो दिखाना चाहता है तुम्हारे द्वारा कि वो कितना मजबूत है so say with me, Lord, I am committed. तो मेरे साथ कहे कि मैं प्रतिबद्ध हूँ Lord, I dedicate my heart. प्रभु मैं मेरे हृदय को समर्पित करता हूँ I am willing to give my time and energy. मैं मेरा समय और मेरी ऊर्जा देने की इच्छा रखता हूँ my heart is for you. मेरा हृदय आपके लिए है you know what? आपको बताया क्या लास्ट नाइट कल रात Me and some of our brothers. Me और मेरे कुछ भाई. We taken the scriptures. हम छात्र भाग उठाए. We started to meditate. मनन करने लगे. And we started to pray. प्रार्थना करने लगे. And we read this verse. और ये वचन पढ़ा. And checked our hand. और हमारा हृदय की जांच की. Lord, I want to commit. और प्रभु मैं प्रतिबद्ध होना चाहता हूँ. I want to be committed. मैं प्रतिबद्ध होना चाहता हूँ. Loyal. ईमानदार willing to give my time and energy और मैं मेरा समय और ऊर्जा देने की इच्छा रखता हूँ and you know he's looking for somebody who is committed और किसी लोगों को देखने के खोज में है जो प्रतिबद्ध है and when he sees someone और जब वो किसी को देखता है he is going to show himself strong और वो खुद को जो है वो कितना मजबूत है वो दिखाना चाहता है he's going to demonstrate his goodness और उसकी भलाई को प्रदर्शित करना चाहता है he's going to demonstrate his power और उसके सामर्थ्य को प्रदर्शित करना चाहता है he's going to do signs and wonders for you चिन्ह चमत्कार वो आपके लिए करना चाहता है hallelujah And your victory is for sure. और आपका जय पक्का है. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. So every brothers and sisters. हर एक भाई और बहने के लिए इस कलीसिया में. I'm telling you. मैं बोल रहा हूँ. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. No sickness have power over you. कोई भी सामर्थ्य, कोई भी जो है बीमारी को आपके ऊपर सामर्थ्य नहीं. You will not die because of sickness. आप बीमारी की वजह से मरोगे नहीं. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. The sickness have no power. बीमारी का कोई सामर्थ्य नहीं. If your heart is committed towards the Lord, He will show Himself strong, and you know. No trace of sickness will be there. अगर आपका हृदय परमेश्वर के तरफ प्रतिबद्ध है तो वो जो है दिखाएगा तुम्हारी तरफ कि तुम कितने वो कितना बलवान है और उसके द्वारा क्या होगा कि तुम्हारे अंदर बीमारी की कोई भी निशानी नहीं रहेगी When your heart is committed to the Lord, जब तुम्हारा हृदय परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध होता है From failure, you'll go to success. नाकामी से सफलता तक तुम जाओगे I want to tell you, मैं आपको बताना चाहता हूँ When your heart is committed to the Lord, जब तुम्हारा हृदय परमेश्वर की तरफ प्रतिबद्ध होता है God will be involved in your business and you will make tremendous progress parmeshwar tumhare vyavsay mein jud jata hai aur tum bhari matra mein unnati karoge hallelujah hallelujah in education you will make a tremendous progress padhai likhai mein tum bhari unnati karoge I want to tell you main aapko batana chahta hu very soon bahut hi jald you're going to make progress unnati karoge tum hallelujah hallelujah very soon you're going to make progress bahut hi jald tum unnati karoge 1000 times more increase is coming into your life hazaro ना ज्यादा बढ़ोतरी तुम्हारे जीवन में आ रही है इफ यू आर नॉट एबल टू बिलीव अगर तुम विश्वास नहीं कर पा रहे हो तो रियली लिटरली आई विल इंक्रीज 1000 टाइम्स मोर सही में वो बोलता है कि सही में हजारों गुना में बढ़ोतरी करोगा योर माइंड इज टू स्मॉल तुम्हारा मन बहुत ही छोटा है यू मे बी थिंकिंग तुम सोचते होगे ओ इफ आई हैव वन ओन हाउस अगर एक खुद का घर रहेगा तो If my children study well, अगर मेरे बच्चे अच्छे पढ़ाई करेंगे and if they married and get settled down, और उनकी शादी होगी और अपना जीवन अच्छे से बिताएंगे if they get one grandchildren, और मुझे जो है पोते मिलेंगे तो first one boy and the second one girl, पहला लड़का दूसरी लड़की and I'll be happy, मैं बहुत खुश रहूंगा sometimes you know, Unconsciously, this is what people expect. कभी कभार जो है मानसिकता के बीच में जो यही सारी चीजें लोग अपेक्षा करते हैं Your mind is too small. तुम्हारा मन बहुत ही छोटा है Your mind is too small. तुम्हारा मन बहुत ही छोटा है God is going to increase you 1000 times more. परमेश्वर हजारों गुना ज्यादा तुम्हारी बढ़ोतरी करेगा I want to ask you. मैं आपको ये पूछना चाहता हूँ Anybody knows दुरुभाई अंबानी story? कोई धीरूभाई अंबानी की कहानी जानता है नो ओके इफ यू नो अगर आप जानते हो तो यू गो एंड यू नो एनालाइज स्टडी अबाउट इट और जाकर उसके बारे में अच्छी से पढ़ाई करो फॉर हिम टू बिकम अ बिग बिजनेसमैन इन इंडिया हाउ मेनी इयर्स इट टुक और जाकर ये देखो ये पढ़ो कि जो है भारत में उसको बड़ा व्यवसायी बनने के लिए कितने साल लगे I had one book. मेरे पास एक किताब थी अबाउट धीरूभाई अंबानी के बारे में बायोग्राफी और उसके जो बायोग्राफी सो व्हेन समटाइम व्हेन वी थिंक अबाउट हिम कभी कभार जब हम उनके बारे में सोचते हैं यू नो नाउ हाउ बिग दे आर कितने बड़े वो है बट इट टुक वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम टू बिकम लाइक दैट पर जो है बहुत ही कम समय लगा उसके जैसा होने के लिए
Short period of time. बहुत ही कम समय. From starting point, शुरुआत से, to within 4 to 5 years, he gone into another level. 4 से 5 साल के अंदर ही एक दूसरे स्तर पे पहुंच गया. And after that, keep on going. और उसके बाद जाते ही रहा. It's not like, you know, slowly. वो ऐसा नहीं कि धीरे. Saving money, going in electric train. और पैसे बचाकर इलेक्ट्रिक ट्रेन में जा सफर करता है. Not eating anywhere in the hotel, going and eating curd rice in the house. और जो है कहीं पर होटल में खाना नहीं खाता है और घर जाकर दही चावल खाता है. Lived like a beggar and died as a rich man. और भिखारी के जैसे जिया और धनवान के जैसे मर गया. No, that was not a story. नहीं, उसकी कहानी कुछ ऐसी नहीं थी. In a very short period of time, he become, you know, number one in India. बहुत ही कम समय में इंडिया में एक नंबर पे वो आया. सो फॉर यू ऑल्सो, तो आपके लिए भी, इट्स गोइंग टू टेक वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. बहुत ही कम समय लगेगा आपको भी. इन द नेम ऑफ जीसस, यीशु के नाम से, इन अ वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम यू गोइंग टू, यू नो, बिकम वेरी ग्रेट. बहुत ही कम समय में तुम विशाल व्यक्ति बनोगे. एज अ चाइल्ड ऑफ गॉड, परमेश्वर के संतान होने के नाते, यू शुड नॉट बी अ जोक. और तुम एक मजाक नहीं होना चाहिए. यू अंडरस्टैंड, समझ में आ रहा है? You should come to a place where people honor you and respect you. ऐसे क्षण ऐसे स्तर पे तुम्हें आना है जहां पर तुम लोग जो है तुम्हारा आदर और सम्मान करेंगे. You know, that's going to bring glory and honor to God. और वो क्या होगा, उससे परमेश्वर के नाम को महिमा और आदर आएगा. Humbleness doesn't mean failure. नम्रता मतलब नाकामी नहीं. Humbleness doesn't mean, you know, being poor. नम्रता मतलब गरीब रहना नहीं. Shall I tell you? क्या मैं आपको कुछ बताऊं? There are certain poor people are very proud. ऐसे कोई गरीब लोग है जो बहुत घमंड करते हैं. यू गिव हिम 1 रुपी, ही विल गिव यू 10 रुपी. वो आप उसे 1 रुपया दो, वो तुम्हें 10 रुपया लौटा देगा. इफ यू गो एंड गिव 1 रुपी, जाकर तुम उसे जब 1 रुपया दोगे तो, यू नो, नाउडेज 1 रुपी एंड आई कैन नॉट डू नथिंग, यू बेटर कीप 10 रुपीज. वो बोलेगा कि एक इन दिनों में जो है 1 रुपए से कुछ होता नहीं है, एक काम करो, मेरे पास 10 रुपए वो रख लो. इसी ह्यूमिलिटी इज अ माइंडसेट. देखो, नम्रता जो है एक मानसिकता है. यू कैन सी सम प्राउड पुअर पीपल ऑल्सो. आप जो है कोई गरीब लोग ऐसे भी देखोगे जिनमें बहुत सारा घमंड होता है. दे विल नॉट इवन हैव फूड बट स्टिल बी वेरी प्राउड. घर में खाना नहीं रहेगा पर फिर भी घमंड करेंगे. बट यू कैन बी अ रिच एंड हम्बल ऑल्सो. पर आप जो है धनवान होके भी नम्र हो सकते हो. यू अंडरस्टैंड, समझ में आ रहा है? सो ऑल इट टेक्स दैट यू शुड बी हम्बल. और उसके लिए ज्यादा से ज्यादा क्या चाहिए, आपको नम्र होना है. हम्बलनेस डजंट मीन दैट यू विल प्लीज एवरीवन. नम्रता का मतलब ये नहीं है आप सभी लोगों को खुश करने का प्रयास करोगे. यू अंडरस्टैंड, समझ में आ रहा है? Sometimes people think. कभी कभार लोग ऐसे सोचते हैं. Whatever people expect, if you do it, you are humble. जो भी लोग अपेक्षा करते हैं और उसके अपेक्षा के जैसे तुम करोगे, इसका मतलब तुम बहुत नम्र हो. If you don't do it, you are not humble. अगर तुम नहीं करोगे तो तुम नम्र नहीं हो. If you talk to them, they'll say, very humble brother. और अगर तुम उससे बात करोगे तो ये भाई बहुत ही नम्र है. Sometimes you are busy, you went, they'll tell, he's very proud. और कभी कभार तुम व्यस्त रहोगे और वैसे निकल गए तो बोलोगे ये बहुत ही घमंडी है. But I want to tell you. पर मैं आपको बताना चाहता हूँ. God is looking for someone whose heart is committed towards Him. परमेश्वर उस व्यक्ति की खोज में है जिसका हृदय उसकी तरफ प्रतिबद्ध है. Let's all stand up now. हम सभी लोग अभी खड़े हो जाएंगे. I'm going to pray for you. आपके लिए मैं प्रार्थना करने वाला हूँ. 1,000 times more. हजारों गुना बढ़ोती. Wholeheartedly. पूरे हृदय से. Tell the Lord. परमेश्वर को बोलो. Lord, I believe for 1,000 times more increase. प्रभु, मैं विश्वास करता हूँ 1,000 गुना बढ़ोती के लिए. For Your glory. आपकी महिमा के लिए. For your honor. आपके आदर के लिए. I am going to increase 1,000 times more. 1,000 गुना में बढ़ोती करूंगा. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. 1,000 times more. 1,000 गुना बढ़ोती. 1,000 times more. 1,000 गुना बढ़ोती. 1,000 times more. 1,000 गुना बढ़ोती. God is telling in book of Jeremiah chapter 9. 33:9. यिर्मयाह के 33:9 के वचन परमेश्वर कहता है, He will bless you in such a way with prosperity that people will see and tremble. और जो है इस मात्रा में तुमको वो समृद्धि से आशीषित करेगा जिसको देखकर लोग थरथराएंगे. That is God's desire. वो ही परमेश्वर की इच्छा है. That is not my desire. मेरी इच्छा नहीं है वो. That is God's desire. वो परमेश्वर की इच्छा है. That people will see that God's blessing in your life, they will tremble. और लोग जो है तुम्हारे जीवन में परमेश्वर का आशीष देखेंगे और थरथराएंगे. I don't know this. 3 years keep on coming into my mind. मुझे पता नहीं कि पर ये 3 साल मेरे दिमाग में आ रहे हैं. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Starting from now. इस समय से लेकर.
Within 3 years, 3 saal ke andar, you're going to be something, become very great. Aur tum bahut hi mahaan vyakti hone wale ho. Go forward in the name of Jesus. Yeshu Masih ke naam se aage jao. Don't waste your time. तुम्हारा समय ना बेकार Be serious about the things of God. परमेश्वर के वचनों से लेकर बहुत ही गंभीर हो जाओ. God is looking for someone. परमेश्वर किसी व्यक्ति की खोज में है. Whose heart is committed towards him. जिसका हृदय उसकी तरफ प्रतिबद्ध है. When he sees that, जब उस प्रकार का व्यक्ति उसे मिलता है, he is going to demonstrate himself so strong on behalf of them. और जो है खुद को जो है ऐसा प्रदर्शित करेगा उस व्यक्ति के द्वारा कि परमेश्वर कितना मजबूत है. In the name of Jesus, यीशु मसीह के नाम से. In the name of Jesus, यीशु के नाम से. 1,000 times increase, हजारों गुना बढ़ोती. Lord, first of all, expand our mind. पहले तो मैं पर बताना चाहता हूँ कि हमारे मन की बढ़ोती कर प्रभु. Lord, enlarge our thinking. प्रभु हमारी सोच को बढ़ाए. Deliver us from the small-mindedness. ये छोटे मन के सोच से प्रभु हमें निकाल दे. We plead the blood of Jesus. यीशु मसीह का लहू कबूल करते हैं. Open our eyes to see what you have stored for us. हमारे आंखों को खोल ये देखने के लिए आपने हमारे लिए क्या रखा है. Open our eyes to see all the plans and the purpose you have for us. और हमारी आंखें खोल दे ये सारी चीजें देखने के लिए कि आपकी योजना और आपके उद्देश्य हमारे लिए क्या है. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Deliver us from small mindedness. और छोटे मन से हमारा छुटकारा कर. Enlarge our mind. हमारे मन को बड़ा. Enlarge our thinking. हमारी सोच को बड़ा प्रभु. Help us to think big. हमें मदद कर बड़ी सोच के लिए. Whatever seems big, it should never be seems big from now onwards. और जो भी हमें बड़ा दिखता है अभी से लेके वो बड़ा हमें नहीं दिखना चाहिए. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. The name of Jesus. यीशु के नाम से. Nothing is big. कुछ भी बड़ा नहीं. Only our God is big. सिर्फ मेरा परमेश्वर बड़ा है. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. If God wants to give to us. अगर परमेश्वर हमें देना चाहता है तो. He will surely give to us. वो पक्की रूप से देगा. If God wants to bless us. अगर परमेश्वर हमें आशीषित करना चाहता है तो. He will surely bless us. पक्की तौर पर वो आशीषित करेगा. Nothing is big. कुछ भी बड़ा नहीं. God is challenging us. परमेश्वर हमें चुनौती दे रहा है. This morning. इस सुबह. If you believe. अगर तुम विश्वास करोगे. All things are possible. सारी चीजें संभव. But are you ready to believe? क्या आप विश्वास करने के लिए तैयार हो? Are you ready to believe? क्या आप विश्वास के लिए तैयार हो? If you believe. अगर तुम विश्वास करोगे तो. All things are possible. सारी चीजें संभव. Do you want healing? तो तुम्हें चंगाई चाहिए क्या? Believe that you are healed. विश्वास करें कि तुम चंगे हो गए हो. And it will be done to you. और तुम्हारे लिए वो पूरा हो जाएगा. I declare you are healed. मैं घोषणा करता हूँ कि तुम चंगे हो. My church people are healthy. मेरे कलीसिया के लोग आरोग्य में हैं. My church people are sound. मेरे कलीसिया के लोग संयम हैं. My church people are strong. मेरे कलीसिया के लोग मजबूत हैं. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Don't think, you know, buying a own house is a big thing. और ऐसा ना सोचे कि घर खरीदना, खुद का घर खरीदना बहुत ही बड़ी बात है. You believe it. कि आप विश्वास करें. God will give it to you. परमेश्वर आपको देगा. Don't worry about from where will come, what will, who will give. कहां से आएगा, कौन देगा, कैसे देगा, इस बारे में चिंता ना करो. Believe. विश्वास करो. God is releasing houses. परमेश्वर घरे खोल रहा है आपके God लिए. Is releasing houses to my church people. मेरे कलीसिया के लोगों के लिए परमेश्वर घर दे रहा है. God is releasing houses. परमेश्वर घर दे रहा है. God is releasing houses. परमेश्वर घरे दे रहा है. Say with me, I receive, Lord. मेरे साथ कह के प्रभु मैं ग्रहण करता हूँ. I receive it. मैं प्रभु ग्रहण करता हूँ. I receive it. मैं ग्रहण करता हूँ. God is releasing houses. परमेश्वर बहुत सारे घर दे रहा है. God is releasing houses. परमेश्वर बहुत सारे घर दे रहा है. Houses. घरे. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. Those who don't have a house, receive it in Jesus. जिनका खुद का घर नहीं, यीशु के नाम से ग्रहण करो. Those who don't have a house, receive it in Jesus. जिनका खुद का घर नहीं, यीशु के नाम से ग्रहण कर. In Jesus name. यीशु के नाम से. In Jesus. यीशु के नाम से. In Jesus. यीशु के नाम से. God is also going to release property for our church, for our ministry. और परमेश्वर हमारे कलीसिया और सेवकाई के लिए properties दे रहा है. Hallelujah. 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 We receive it in the name of Jesus. यीशु के नाम से हम उसे ग्रहण करते हैं. As a church, we receive it in the name of Jesus. कलीसिया होने के ना यीशु के नाम से ग्रहण करते हैं. As a church, we receive it. कलीसिया होने के ना ग्रहण करते हैं. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. We receive property for men for this ministry. और हम जो है
इस सेवकाई के लिए इस प्रॉपर्टी को ग्रहण करते हैं. We receive properties for this ministry. और इस सेवकाई के लिए प्रॉपर्टी ग्रहण करते हैं. In Jesus' name. यीशु के नाम से. Thank you, Lord, for the property. धन्यवाद प्रभु यीशु प्रॉपर्टी के लिए. Thank you, Lord, for the property. धन्यवाद प्रभु यीशु प्रॉपर्टीज के लिए. Thank you, Lord, for releasing properties. और आपके प्रॉपर्टीज आपने जो है खुली कर दिया हमारे लिए. धन्यवाद उसके लिए. Thank you, Father. धन्यवाद पिता. Thank you, Father. धन्यवाद पिता. Thank you, Father. धन्यवाद पिता. In Jesus' name. यीशु के नाम से. I speak peace in your life. आपके जीवन में मैं शांति बोलता हूँ. I speak joy. मैं आनंद बोलता हूँ. In the name of Jesus. यीशु के नाम से. I speak joy. आनंद बोलता हूँ. The joy of the Lord is our strength. और परमेश्वर का आनंद हमारी ताकत है. Spiritual. आत्मिक उन्नति. In Jesus' name. यीशु के नाम से. May you know the Father. और आप ऐसे हो जाए कि आप पिता को ज्यादा से ज्यादा जाने. Jesus' name. यीशु के नाम से. Amen. Amen.